सुप्रभात बच्चों। मामा जी। अरे वैसे संस्कार, अरे पैर छुओ यार। पैर? चल कोई नहीं, ये पकड़। गायत्री बहन का फोन आया था। हाँ, कह रही थी कि इतनी दूर से पता ही नहीं चलता कि मेरे बच्चों के क्या हाल है। अरे मैंने कहा डोंट स्ट्रेस एनी मोर व्हेन आई एम इन बेंगलोर। मम्मी तुम्हारी बता रही था कि तुम ऐप बनाते हो। It's called ketchup. तो समोसे तो उसके साथ केचप के साथ फ्री में मिलते होंगे हैं? बेटा तुम कुछ इस तरह का ऐप क्यों नहीं बनाते जिससे ये पता चले कि आपके आसपास हवन कहाँ हो रहा है, आरती कहाँ हो रही है, एंड यू कैन कॉल इट वेयर इज द आरती टुनाइट। बहुत चलेगा। अरे मामा जी, आरती क्या, यहाँ तो पूजा अर्चना सबका लोकेशन आसपास का ही है। जल्दी जल्दी खाना खत्म करो, फिर खाने के बाद रविवार विद परिवार का कार्यक्रम चलेगा। कोई मेरे दिल को संभाले, कर दूं सुबह सुबह उठी हो तो इतनी थकान क्यों? अरे मामा जी, वो वन नाइट स्टैंड की वजह से। अच्छा अच्छा, वो पूरी रात खड़े खड़े जग रहा था ना? कहाँ पे था जग रहा था? मॉम के बेडरूम में। खोलियो यार। माय गॉड, आयुष इज सच अ जर्क। कहीं भी कॉन्डम रख देता है। मामा जी, अब ठीक तो आखिर पानी डाल दो। अरे बस कर, नहलाओगी क्या? सुनो गायत्री बहन, जनरली तो विदाई करने का एक्सपर्ट मैं हूं, लेकिन यहाँ तुम्हारे इन लाडले बच्चों को देख कर ना, मैं अभी इसी वक्त इस घर से कर रहा हूं विदाई। अब आपकी बारी है आई।